अगर आप भी अपने हेडफोन की वायर के झंझट से तंग आ चुके हैं, जैसा कि मैं भी तंग हूँ, तो आप इस तरह से अपने हेडफोन को बना सकते हैं। ये देखें कैसे बन रहा है, ज़रा गौर फरमाएं इस वीडियो पे। देखें ये बंदा कैसे बना रहा है, वायर काट के ना कैसे बना रहा है। ये चेक करें ज़रा, क्या टैलेंट है यार बंदे के पास, इसने कमाल कर दिखाया यार। देखें ज़रा, ज़बरदस्त, वेरी गुड यार, कमाल हो गया सर जी। चेक करें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर लाजमी करना है दोस्तों।